और दाल और दूध खाना खा के आपसे बात करते हैं। तो गाइस अभी हमारा ये इतना बड़ा पार्सल आया और भारी भी है, तो चलो इसको ओपन करके देखते हैं इसके अंदर क्या आया है ऐसा। अब इसको ये देखिएगा, ये ड्रिल मशीन। प्लास्टिक में तो ये क्या है, कुछ भी हो। तो ये है ड्रिल मशीन और ये इतनी भारी है, तो ये इसको निकालते हैं। ये करते खुलेगा। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? सिस्टम कर और गाइस ये कुछ जानकारी दे रखी है, पापा पढ़ लेंगे। उनको क्या है, उनको क्या, और ये डोरी है और ड्रिल मशीन है और ये ओ भाई ये बताएं क्या है, ये इतना बड़ा पेचकस जैसा है ये भी, तो क्या है, कुछ भी हो या ये बीट और ये क्या है, ये भी होगा कुछ ना कुछ, और ये है तो कुछ गाइस यही है, इतना ही है। और शाम को पापा आएंगे। मम्मी इतनी भारी है यार गाइस, अरे वाह बंदूक चला क्या गुंडा बनेगा रे तू। अभी पापा ड्रिल मशीन को चला के देखेंगे कैसी चल रही है। प्लग के अंदर लगा दिया है। डाल दे ही खड़ी है। दूसरा काफी लंबे लंबे हथियार आ गए इसके साथ। थोड़ी मजबूत है तो, है ना? सारे करके और सबसे पहले ये और बोला ले आओ ड्रिल मशीन ले आओ। ठीक है, मेरा स्टैंड लग जाएगा। दाब देने की जरूरत नहीं है, उन्हें ले लेंगे। देखो अरे लगा के नो लेने के दिखा दे। ये देखो
ये जुगाड़ ओके भाई। अच्छा ओ तो बता लेवा पोता बता ही देखी पोता बता भाई बंद कर। को चोट लग चुकी है और पापा भी इसको तेरा लगाएंगे भी तो लाग रही फिक्री। है, तेरा भी तो लाग रही है याडा। फिर मेरे को खिलन दिखा है क्या कर ठीक को नहीं करनी। रोट पे भी लाग रहा, खरूंड आया गाइस इसके ओट पे। ये देखो गाइज मुझे लिए नहीं। कौन है मजा आता है? रोएगी ब्रिश्वी किसी ने मारा है। बंद कर बेटा। पापा ही कर दी। हाय कुछ नहीं होगा रितु, छोटे ठीक हो जा। मामा जिद नहीं करना, कति आराम से लगाऊं, मुझे बैठा भी नहीं, कमर बैठा नहीं। जा थोड़ी देर में लगाऊंगा इसका। चमराट मार चाहिए ना? हाँ फिर ठीक है, फिर ठीक है, चमराट मार चाहिए। थोड़ी देर में ना अपने आप से बैठेगा, देख लेना। ये जलना मुझे। मम्मी यहाँ पे सैंडविच बनाने लग रही है। तो गाइस मम्मी अभी बना अभी इनको पकाएगी और यहाँ पे डाल दिया है घी ब्रेड को। सब रेड डाल लेगी। उल्टा दिया मारूंगा। गाइस अभी हमारे सैंडविच बनके रेडी है और टेस्ट करके आपको बताते हैं कैसा है। बहुत अच्छे हैं। Stila bersih. Masih. गाइस आज खाने में है पोहा और आमलेट। गाइस आज के व्लॉग में बस इतना ही। अगर आपको ये व्लॉग पसंद आया तो इसे लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड बाय।